income. So my fellow chartered accountants are also sitting here. We have a lot of litigation under this section. If a particular person or an organization receives substantial amount as compensation, whether it is a capital receipt or a revenue receipt, that litigation always used to continue. If it is a capital receipt, if we successfully in establishing that, there was no tax. Now it is very categorically provided, whether it is a capital receipt or a revenue receipt, whatever form it may be, but the compensation is received by any businessman for the for the termination of any contract, or by an employee for termination of his employment, the amount that is received, there is no litigation. So far as the revenue expenditure is concerned, or revenue receipt or capital receipt, it is all subject to normal taxation. So that litigation also will now stop. 44AAE, it was a provision which was introduced to इसको बोलते हैं कि ट्रांसपोर्टर्स को सहूलियत के लिए. सो देयर इज अ प्रोविजन वेयर इन इफ अ ट्रांसपोर्टर हैज लेस देन 10 ट्रक्स ही मे नॉट मेंटेन द बुक्स ऑफ अकाउंट्स. सिंपल प्रेजेंटिव टैक्स इज देयर पर ट्रक 7500 रुपीज 12 मंथ्स मल्टीप्लाई एंड देन पे द टैक्स. सो दिस पर्टिकुलर इंसेंटिव वॉज देयर to every transporter, irrespective of the weight of the truck. So the bigger transport companies or the transport operators who had trucks of more than weight of 12 metric ton. See, nowadays the trucks weight are more than 16, 20, 24 tons is there, bigger trucks are also there. They were also taking advantage of this particular provision. So the amount has now been corrected. 12 टन के लिए 7500, यदि 14 टन हो गया तो 14000, 20 टन हो गया तो 20000. ट्रक का जितना वजन होगा उतने हजार से मल्टीप्लाई कर दीजिए इनटू 12, दैट विल बी योर प्रेजेंटिव इनकम. तो ठीक है, उनकी इनकम उतनी होती थी. वी वर वेटिंग फॉर दी टैक्स लिमिट्स टू इंक्रीज, पर वो नहीं हुआ. थोड़ा यदि 5% की जो स्लैब है उसको यदि थोड़ा और आगे खसका देते, बेसिक इंफ्लेशन रेट उतनी रखते, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जो 5% वाला जो टैक्स उसको बढ़ा देते तो शायद टैक्स और ज्यादा मिलता, ऐसा हमारा अनुभव है. लिमिट कम करने से कोई फर्क पड़ेगा ऐसा नहीं लगता, लेकिन टैक्स रेट कम करने से लोग ज्यादा पैसा रख देते हैं. लेकिन वो नहीं हुआ. लेकिन सीनियर सिटीजन के लिए एटलीस्ट, वो तो आपने सबने सुना ही है, 80D हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम एंड द मेडिकल ट्रीटमेंट एक्सपेंडिचर विच वॉज 30,000 हैज बीन इंक्रीज टू 50,000 फॉर सीनियर सिटीजन. सिमिलरली द एक्सपेंडिचर इंकर्ड फॉर स्पेशल स्पेसिफाइड डिजीजेस, दैट वॉज 60,000, 80,000 फॉर सीनियर एंड वेरी सीनियर, वेरी वेरी सीनियर. That has been now increased to 1 lakh for everyone. Reduction of, again, for senior citizen, the interest of saving account was earlier exempt to 10,000 rupees, but now for senior citizen, not only saving account but also fixed deposit, that too not only from banking company but also from cooperative banks, post office, up to 50,000 rupees. The income is not taxable, the deduction is there, and the TDS, which earlier used to be deducted, will now be deducted if it increases beyond 50,000 rupees. So that is one very big incentive given to the senior citizen. Standard deduction, all of you are aware that it is now 40,000 available. Amount is not important, friends. The
employer was used to was required to collect all the information as to travel allowance आपने कितना अपने वो जो convention allowance कितना लिया कहाँ खर्चा किया medical का खर्चा कहाँ किया so all this done away with and 40,000 rupees straight to the salaried employee deduction is provided. Actually, the what respected Chandraji said before all of us that this the इस प्रोग्राम की जो करने की मंशा है उसके पीछे एक कारण ये भी है कि यदि और कोई सजेशन अच्छा आ जाए तो पोस्ट बजट मेमोरेंडम में उसको इंक्लूड कर सकते हैं. एज ए प्रोफेशनल हम सबको लग रहा था कि जो एक सेक्शन 115BE जो है रिगार्डिंग द टैक्सेशन ऑफ अनएक्सप्लेन्ड एक्सपेंडिचर अनएक्सप्लेन्ड मनी अनएक्सप्लेन्ड कैश क्रेडिट वो जो था दैट यूज टू बी दैट इज 60% टैक्स इज देयर एंड द पेनल्टी इज ऑल्सो देयर तो उसमें कहीं पर वो उसको ठीक कर देते और उतना हार्श प्रोविजन था उसको कम करते 30% टैक्स कर देते और पेनल्टी वाली बात नहीं रखते. लेकिन वो तो नहीं किया उन्होंने वो सिस्टमेटिक करते रहे क्योंकि दैट इज अ वेरी हार्श. अभी जिस किसी के अभी सर्वे या सर्च होगा मैंने पहले भी कहा कि द टैक्स इंसिडेंस विल बी मोर देन 100% तो बड़ा मुश्किल होगा उसके लिए. That is very much essential to be either removed या फिर उसको कहीं ना कहीं ठीक से एक रिजनेबल परसेंटेज में लाके छोड़े. लेकिन उसमें एक अमेंडमेंट जो दूसरा आया वो कौन सा आया देर आर टू सिचुएशन लाइक अनएक्सप्लेन कैश क्रेडिट अनएक्सप्लेन मनी अनएक्सप्लेन इन्वेस्टमेंट जो भी आपने अपने पास है यदि खुद होकर डिक्लेयर किया तो देर वॉज वन सिचुएशन कि भी टैक्स तो लगेगा लेकिन उसके अगेंस्ट में आप डिडक्शन क्लेम नहीं कर सकते ऑफ एनी ब्रॉड फॉर लॉस और एनी लॉस ऑफ द ईयर अंडर कंसीडरेशन. लेकिन वो ही यदि इनकम टैक्स ऑफिसर द असेसिंग ऑफिसर डिटरमाइंस कि भाई हियर इज कैश क्रेडिट ये आप एक्सप्लेन नहीं कर पाए सो इट इज एन अनएक्सप्लेन कैश क्रेडिट दैट विल बी ट्रीटेड एज इनकम तो टू दैट एक्सटेंट इट वॉज सिमिलर टू दैट. लेकिन जो प्रोविजन था कि नॉन डिडक्शन नॉन अलाउंस ऑफ लॉसेस वो इसको एप्लीकेबल नहीं था तो ठीक था मतलब एक कहीं पे यदि एडिशन होता है तो यदि लॉसेस पे एडजस्ट हो जाता था. लेकिन वो भी उन्होंने निकाल के कि चाहे वो असेसिंग ऑफिसर निकाले चाहे आप उसको खुद रोके वॉलंटरली सरेंडर करो नो डिडक्शन ऑफ एनी लॉस और एनी एक्सपेंडिचर विल बी अलाउड तो ये उन्होंने फर्दर मतलब चेंज कर दिया है. There are lot of companies now which are opting for this insolvency under the Insolvency and Bankruptcy Code 2016. You are aware, रोज NCLT में नई नई companies जा रही है. एक समस्या उनके सामने ये थी कि since they were in losses, then only they will be opting for that. Profit वाली company को जाती नहीं थी. पर कहीं ना कहीं उन लॉसेस के अंदर में या तो डिप्रिसिएशन लॉस नहीं होता था या बिजनेस लॉस नहीं होता था दो में से कोई एक होता था या नहीं होता था. तो जब वो कंपनी ऑप्ट करती है इंसॉल्वेंसी रिजोल्यूशन के तहत तो कोई दूसरा व्यक्ति उसको लेना चाहे या वो खुद भी उस कंपनी को चलाना चाहे और अगले साल प्रॉफिट आ जाए तो मैट के चांसेस है. यदि लॉस और डिप्रिसिएशन नीचे इज लोअर और बाय एनी चांस द डिप्रिसिएशन इज जीरो और द लॉस इज जीरो तो लोअर ऑफ द टू जीरो वुड बी अलाउड टू बी डिडक्टेड सो देयर वाज अ चांस ऑफ मैट बीइंग लेविड. एक थोड़ा सा उसमें इंसेंटिव दिया उन्होंने कि एग्रीगेट ऑफ बोथ द टू एग्रीगेट ऑफ बोथ लाइक द डिप्रिसिएशन एज वेल एज लॉस जो भी होगा that will be allowed to be deducted and not the lower of the two. Similarly, a core provision is ki if you have a loss, if you want to carry forward that loss, if you want to claim deduction of that loss from profit, the shareholding should continue the same. Jo jo log us waqt shareholder the jab loss hua,
to at least 51% shareholders of that time should remain there when you are trying to adjust this loss, that loss. अब फिर वापस से जो स्टेट की कंपनी जो कि गड़बड़ हुई, उसमें जब नए लोग आना चाहते हैं, पुराने निकलेंगे, नए आएंगे, लॉस नहीं तो खत्म हो जाएगा. सो दैट वॉज द डिसइंसेंटिव. नाउ अब उसको उन्होंने चेंज किया कि इफ इफ इट इज अ कंपनी ऑफ दिस नेचर विच हैज ऑप्टेड फॉर दिस अंडर द इंसॉल्वेंसी और जो प्रोटेक्शन एक्ट है उसके अंदर में, तो दिस पर्टिकुलर रूल ऑफ मेंटेनिंग द शेयर होल्डिंग ऑफ 51% ऑफ द सेम पर्सन हैज बीन डन अवे विद. ये दो इन्होंने इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन के लिए अभी दिया है. असेसमेंट्स फ्रेंड्स, ऑल ऑफ यू आर अवेयर कि नाउ हार्डली 1-2% केसेस आर सिलेक्टेड फॉर द पर्पस ऑफ कंपनी असेसमेंट. अदरवाइज 143(1) इंटीमेशन इज रिसीव्ड एंड विच इज ट्रीटेड एज ऑर्डर फॉर ऑल पर्पसेस. 143(1) ऑर्डर, ऑल ऑफ यू आर अवेयर the adjustment used to be done if there is any mathematical mistake, कोई legal mistake हो गई हो apparent on the order itself, apparent on the return itself, तो वो सारा adjustment कर देते थे और फिर आपको intimation दे दिया. उसमें एक और चीज include हो गई, there is a form 26AS, all of you are aware. What does it consist? It consists two things. एक तो कितना TDS deduct हुआ और कितने रुपए पे TDS deduct हुआ. यदि 26AS में लिखा है कि आपके 5,00,000 के कॉन्ट्रैक्ट पे 10,000 रुपए टीडीएस डिडक्ट हुआ है, तो हम तो ये मान के चलते हैं कि 26AS ओनली फॉर द पर्पस ऑफ क्लेमिंग द क्रेडिट ऑफ टीडीएस. पर डिपार्टमेंट ने उसका जो दूसरा कॉलम है जिसमें कि क्रॉस रिसीट 5,00,000 रुपीज लिखी हुई है, तो उसको भी कंपेयर करते थे. पर यदि मैच नहीं हुआ तो ऑन द बेसिस ऑफ द 26AS इटसेल्फ द इनकम यूज टू बी कंप्यूटेड बाय द सिस्टम अंडर सेक्शन 143(1). एक सिंपल एग्जाम्पल हम दूसरा ले लें. FDR इंटरेस्ट इज 1,00,000 रुपीज शोन इन दी 26AS, TDS इज 10,000 रुपीज. अब 1,00,000 रुपये आपका इंटरेस्ट दिख रहा है, उसमें आपने 90,000 दिखाया, एडजस्टमेंट अपने आप होता था 1,00,000 रुपये की इनकम. आपकी इनकम फ्रॉम इंटरेस्ट जो है दैट वॉज ट्रीटेड एज रुपीज 1,00,000 विदाउट आस्किंग यू. अब 26AS हु इज फाइलिंग थी, इट इज नॉट माई डॉक्यूमेंट, इट इज फाइल्ड बाय समबडी एल्स. वो कॉन्ट्रैक्ट की केसेस में तो आपसे काम करा लेता था, साल साल भर तक आपको पैसा भी नहीं देता था, तो पिछले साल पैसा दिया नहीं, बिल की एंट्री की नहीं, आपको भी टीडीएस नहीं मिला, आपने बिल रेस किया था, आपने उस पर इनकम टैक्स भर दिया. इस साल आपने बिल रेस किया 50,00,000 का, उससे पेमेंट की किया आपने 1,00,000 का, क्योंकि पिछले साल का ही बाकी था. 1,00,000 में 2,00,000 रुपये काट के उसने 26AS में दिखा दिया, आपकी इनकम 50,00,000 की बजाय 1,00,000 पकड़ते थे. लिटिगेशन भी चल रहा था, लेकिन अपीलेट अथॉरिटी एटलीस्ट CATP यूज टू एग्री कि 26AS cannot be the basis for determining income of any assessee. It is the assessee's document which should be examined. And the income should be determined on those documents and not those documents on which the assessee doesn't have any control. खूब litigation था, तो अभी उन्होंने वो clause उसमें बता दिया कि so far as the income is concerned in that particular 26AS, the gross receipt which are shown there, that will not be considered for any purposes so far as the while issuing the intimation under section 143(1). बहुत काफी झंझट इसमें चल रही थी, अब काफी इससे फर्क पड़ेगा. वैसे ही स्क्रूटनी असेसमेंट, जैसे मैंने आपसे कहा कि धीरे धीरे सीन बदल रहा है स्क्रूटनी असेसमेंट में, मतलब सारे वकीलों को वहां बार रूम और बार रूम के अंदर में बैठ के बात करना, वकीलों का मिलना, ये सारी बातें चलती थी. लेकिन स्क्रूटनी असेसमेंट जब से कम हुए तो वो वहां पर मिलना जुलना ही कम हो गया, और वो स्क्रूटनी असेसमेंट भी ऐसे लग गए थे कि जिसमें लाल बस्ते ले आने की जरूरत नहीं पड़ती थी, कुछ थोड़े कागज लेकर गए तो स्क्रूटनी हो जाती थी, बस्ते देखने भी हमारे यहाँ पर बंद ही हो गए थे बिल्कुल. सेल्स टैक्स में शायद चल रहे होंगे लेकिन वहां भी बंद हो गए.
लेकिन अब उससे भी आगे जाकर एक नया मैकेनिज्म सो दैट देयर इज नो इंटरफेस बिटवीन द असेसिंग एंड द असेसिंग ऑफिसर. कौन आपका असेसमेंट करेगा? नो वन विल बी अवेयर ऑफ इट. लेकिन इसके लिए यू नीड पावर अंडर द एक्ट, क्योंकि आज जो ज्यूरिसडिक्शन है दैट हैज बीन स्पेसिफिकली प्रोवाइडेड इन द एक्ट, लोकलाइज्ड बोलिए या जो भी तरीके का बोलिए, ज्योग्राफिकल एरिया की तरफ से बोलिए, तो देन ज्यूरिसडिक्शनल ऑफिसर वो ज्यूरिसडिक्शन को चेंज करने के लिए विद दिस मोटो वो उन्होंने अभी लिख दिया है कि भाई the assessing officers in such type of mechanism will be separately provided. कैसे होगा assessment? और सिर्फ एक assessing officer देखेगा क्या? मुझे income tax में कल परसों की बात, कल की बात है, मेरे planning तो उनकी ये है कि group of assessing officers will monitor a particular case. पता नहीं उस आदमी की क्या हालत होगी. मैंने एक assessing officer नहीं, जो हो सकता है कि क्या नाम income above rupees 1 crore there will be three assessing officers, income above rupees 100 crore, there will be team of assessing officers, income of rupees 5-10 lakhs rupees, there will be only one AO, ऐसा कुछ भी होगा, but then there is a possibility of more than one assessing officer for one case. Issue जो होगा notice वो आपके system से होगा. आज भी वो कहते हैं कि आप system पे details दे दीजिए, वो हो नहीं पा रहा है, लेकिन next year compulsory कर देंगे. तो आपको सिस्टम से ही आपको सबमिशन दे रहे, उसी से क्वेरीज होगी और उस पर से उसको जो समझ में आए, आप काले हैं कि गोरे हैं, आपका चेहरा कैसा है, वो सब हम तो कभी कभी अपना चेहरा दिखा के भी असेसमेंट कर लेते हैं, लेकिन दैट अपॉर्चुनिटी विल नॉट बी देयर इन सच टाइप ऑफ असेसमेंट. गवर्नमेंट डजंट वॉन्ट दैट अपॉर्चुनिटी विद देयर विद दी एओ, क्योंकि वो लोगों से मिले और चेहरा देख के और असेसमेंट करे, वो गवर्नमेंट मना करना चाहती है. तो एक अच्छा मैकेनिज्म हम सबके लिए, कल चल के ऐसा हो सकता है कि पहले हमारे लिए अनइमेजिनेबल था कि पूरे के पूरे अकाउंट्स थ्रू मेल अपने ऑफिस में आ जाए. यानी जब मुझे पहली बार मालूम पड़ा, हमारे यंग आर्टिकल्स ने हमको बताया कि ये सर आपको अकाउंट देखना है, अभी बुला लेते हैं, मतलब तुम कैसे बताओगे, इतना पूरा लेजर थोड़ी है मेरे को, वहां से अभी आएगा, टाइम लगेगा, अभी बुला लेते हैं. बोले सर वो ईमेल से पूरा का पूरा टैली का अकाउंट आ गया विद इन अ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड. तो हो सकता है कि कल चल के वो कहेंगे कि आपके पूरे बुक्स ऑफ अकाउंट्स जो है वो हमको सॉफ्ट कॉपी में आप भेज दीजिए, और उसके बेसिस पे देन दे विल ट्राई टू मेक असेसमेंट. और जैसा कि इशारा मिल रहा है सब तरफ से कि डाटा माइनिंग के थ्रू ही दे आर गोइंग टू वर्क अपॉन द फाइंडिंग आउट, डिगिंग आउट दी अनडिस्क्लोज्ड इनकम. तो ये जो मैकेनिज्म अभी जो एक हो गया था, मतलब जिसको कहते हैं कि भी बैलेंस शीट लाओ, कागज दिखाओ, फिर असेसमेंट करेंगे, वो शायद बंद ही हो जाएगा ऐसा लगता है. और डाटा माइनिंग में दिस विल ऑल्सो भी इंक्लूडेड कि आपका डाटा ले लिया पूरा का पूरा, उसको GST का डाटा पड़ा हुआ है, बहुत सारे डाटा पड़े, उससे कंपेयर किया, आपको रवाना किया, छोटे मोटे वॉचेदार रखे नहीं रखे कोई फर्क नहीं पड़ता है, उसके लिए भी शायद कोई मैकेनिज्म वो निकाल लेंगे कि भाई इतना परसेंट के ऊपर खर्चा हुआ तो नहीं मिलेगा, शायद हो सकता वो भी हो. तो बट ये एक अच्छा वेलकम स्टेप इस बजट में मुझे दिख रहा है. जैसा कि पिछले साल भी पिछले वर्षों में आपने देखा, सरकार चाहती है कि आप रिटर्न समय पे भरें, तो जो 2 साल का पीरियड था रिटर्न भरने का वो इस साल से 1 साल का हो गया है, पिछले साल के प्रोविजन बजट में आ गया है. एंड दिस ईयर एट द एंड ऑफ द मार्च 18 यू विल बी एबल टू फाइल द रिटर्न ऑफ मार्च 16 एज वेल मार्च 17, बट नेक्स्ट ईयर आप 17 का भी नहीं फंस सकते, ओनली 18 विल बी अलाउड. तो वहां तक तो ठीक था, अब लेकिन थोड़ा सा और आगे कर दिया. पहले कुछ डिडक्शंस के लिए था कि इफ यू वांट टू क्लेम दोस डिडक्शन, डिडक्शन ऑफ इनकम नॉट एक्सपेंडिचर चैप्टर 6A, तो कोई इनकम का आप डिडक्शन लेना चाहते हैं तो यू प्लीज फाइल रिटर्न बिफोर द ड्यू डेट, ऑन द ड्यू डेट. तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज थी ATIA ATIG जो डिडक्शन लेते थे प्रॉफिट का, दे वर सपोज टू फाइल रिटर्न ऑन ड्यू डेट. That has been extended to all other provisions contained under section chapter 6A with regard to the deduction of income, deduction of the
कंट्रीब्यूशन टू पी एफ एंड एलआईसी वो सब नहीं किया उसमें इंक्लूड, लेकिन एटीआई एटीएचएस एटीएचएससी और जितने भी होंगे जो आज डिडक्शन जिंदा है, लिस्ट बहुत बड़ी है उसमें, लेकिन काफी खत्म हो गए, लेकिन जितने भी होंगे आपको यदि डिडक्शन क्लेम करना है तो रिटर्न टाइम से भरना है। सिमिलरली ट्रस्ट के केस में भी यदि आपको 11th, 12th के अंदर में एक्यूमुलेशन का यदि आपको रिडक्शन क्लेम करना है तो यू हैव टू फाइल द रिटर्न इन टाइम। हो सकता है कि ये अगले साल जाकर नेक्स्ट ईयर तो ठीक है पेनल्टी उन्होंने रखी है 1,000 रुपया 5,000 रुपया, अब 19-20 में जब पहुंचेंगे 20-21 में पहुंचेंगे तो शायद वो उनका यही कहना रहेगा कि अब सारे जन आप टाइम कर दिए, अदरवाइज आपके कुछ डिडक्शन तो हम आपको देंगे नहीं, क्योंकि ऐसा ध्यान में आ रहा है उनके कि ये इस कारण से यानी जो रिटर्न्स लेट आते हैं टैक्सेस लेट कलेक्ट होते हैं तो वो जो उनको प्लानिंग करनी है जो डाटा उनके सामने आ रहा है, आज उन्होंने फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा ये कि कैसे कैसे डाटा के भरोसे पे वो कैसे कैसे अपनी पॉलिसीज कर रहे हैं, उन्होंने बताया कि सैलरीड एम्प्लॉय कितना टैक्स भरते हैं और क्या नाम बिजनेसमैन कितना टैक्स भरता है, एक पर्टिकुलर स्टाटा निकाला उन्होंने 1,88,00,000 एसएससी कंपेयर किया, 1,90,00,000 उनके निकाले, 1,88,00,000 बिजनेसमैन के निकाले और कहा कि देखो इनकम टैक्स जो भरने की जो क्या नाम एवरेज रेट है वो एम्प्लॉयज की ज्यादा है और बिजनेसमैन की कम है, इसलिए वो 40,000 दे भी रहे, ऐसा तो तुमने कहा। तो ये जो डाटा है वो डाटा साल खत्म होने के बाद में 2 साल बाद 1 साल बाद नहीं तो किस काम का, तो आज भरिए रिटर्न, कल से उनकी माइनिंग चालू हो जाएगी। और पॉलिसी जैसा मेरा जीएसटी का एक्सपीरियंस है कि पॉलिसी चेंज जो है तो उसको पॉलिसी चेंज कहिए या बेनिफिट कहिए या जो लूपहोल्स मिले उसमें हर हफ्ते 2 हफ्ते में एक बार वो ले आते हैं, तो बजट का इंपॉर्टेंस उतना ही रहेगा। कोई भी गलती समझ में आ रही है, कोई भी सुधारना यदि हमको करना है तो आज डाटा मिला कल से दिमाग चालू और 2 दिन बाद में आपको उसका रिजल्ट मिल जाएगा, शायद उस रिजिम में सरकार जाना चाहती है। एक सेक्शन है इनकम टैक्स में जो कि 50C के साथ नाम से सबको मालूम है, आपकी प्रॉपर्टी है, आप प्रॉपर्टी बेच रहे हैं, 3 रेट अवेलेबल है आपके पास में, एक एक्चुअल विच इज कॉल्ड एज कंसिडरेशन, एक्चुअल सेल कंसिडरेशन जो आपको मिल रहा है, एक मार्केट वैल्यू जो कि प्रिजम्पशन है कि इसकी मार्केट वैल्यू ये होगी, आपको कम या ज्यादा मिल रहा है, और तीसरा स्टैंप ड्यूटी रेट जो कि सरकार स्टैंप ड्यूटी कलेक्ट करने के लिए लगाती है, उसको कहती है मार्केट वैल्यू फॉर स्टैंप ड्यूटी पर्पजेस। ऐसे 3 रेट्स अवेलेबल है। 50C को लाया गया कि जहां पर भी आपका सेल कंसिडरेशन स्टैंप ड्यूटी रेट से कम है तो वहां पर आपका स्टैंप ड्यूटी रेट का वैल्यूएशन दिया जाएगा। यदि आपको ऑब्जेक्शन है तो आप मार्केट वैल्यू प्रूव करिए बाय प्रोवाइडिंग द रजिस्टर्ड वैल्यूज रिपोर्ट। आप यदि वो प्रोवाइड करते हैं तो दे विल ऑल्सो आउट फॉर देयर डीवीएस रिपोर्ट, डिपार्टमेंट वैल्यूएशन ऑफिसर को दे विल रेफर एंड दैट रिपोर्ट विच इज ऑब्टेन दैट विल बी यूटिलाइज फॉर द पर्पज ऑफ असेसमेंट इन योर केस। दिस इज द प्रोविजन। पहली बार सरकार को ऐसा लगा कि इसमें कुछ गड़बड़ है, अच्छा उसको और आगे उन्होंने कर दिया कि आपने यदि कम में बेचा तो क्या होगा, टैक्स दोनों को लगेगा, खरीदने वाले को भी और बेचने वाले को भी डिफरेंस में। तो ये मतलब हार्ष तो ही वो जेटली जी ने भी माना संसद के पटल पर। तो हमको लगा था कि इसमें से एक निकाल देंगे, लेकिन उन्होंने बड़ा छोटा सा एक अभी जिसको चिदम्बरम ने कहा जुमला दिया है, तो छोटा सा दिया कि यदि वैल्यूएशन एज पर दी वैल्यूएशन अथॉरिटी एंड द सेल कंसिडरेशन द डिफरेंस इज नॉट मोर देन 5%, तो देन द सेल कंसिडरेशन शुड बी एक्सेप्टेड। लेकिन ऐसी जो हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं ऐसी परिस्थितियां बहुत कम केस में आती है, पता नहीं कितना काम आएगा, लेकिन ठीक है ये फाइनेंस मिनिस्टर 5% में पहुंचा, अगला फाइनेंस मिनिस्टर 20% में पहुंचने की चांसेस है। मतलब तो जो भी है कहीं ना कहीं ये समझ में तो आया उनको एक जमाने में 20% था, एक लेकिन हमारी इच्छा थी कि उसमें से कोई एक निकाल देंगे, लेकिन वो नहीं।
इसलिए प्रॉपर्टी के ट्रांजेक्शन नहीं हो रहे हैं एंड द गवर्नमेंट इज ऑल्सो अवेयर कि कैपिटल गेन्स टैक्स जो है वो यदि इस साल हमको जो आ रहा है वो कम था, यदि शेयर्स का हम छोड़ दें ये क्या नाम है दूसरा छोड़ दें तो वो उसका एक कारण ही प्रॉपर्टी का भी था कि ट्रांजेक्शन ही नहीं हो रहा है. अनदर बिग चेंज 54 AC, एनी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन एनी मीन्स ऑन एनी सेल ऑफ एनी कैपिटल असेट, कैपिटल असेट ऑफ एनी नेचर, द कैपिटल गेन इज देयर इफ इट इज इन्वेस्टेड इन द बॉन्ड्स विच आर प्रिस्क्राइब्ड बाय द गवर्नमेंट. 54 EC प्रोविजन इज देयर एंड द बॉन्ड्स विच वर प्रोवाइडेड वेयर ऑफ नेशनल हाईवे अथॉरिटी एंड REC रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन. तो ये दो बॉन्ड्स में इफ यू इन्वेस्ट the deduction was there and these bonds were for 3 years local period. Now the change has been brought in. This 54 EC would be now applicable to only capital gains arising out of land and building. All other long-term capital gains, कभी-कभी rights बेचते हैं, long-term rights कहीं बेचा होगा, कहीं पे कुछ और बेचा, तो capital gain आपको हुआ तो आपने बॉन्ड खरीद लिया सफिशियंट था. अब लेकिन इट हैज बीन रिस्ट्रिक्टेड टू लैंड एंड बिल्डिंग एंड द बॉन्ड्स लॉकिंग पीरियड हैज आल्सो बीन इंक्रीज्ड फ्रॉम 3 इयर्स टू 5 इयर्स. तो ये थोड़ा इस सेविंग्स के लिए डिसइंसेंटिव हुआ है ऐसा लगता है, क्योंकि आज अपॉर्चुनिटी किसी के पास में यदि बहुत पैसा कैपिटल असेट्स में से आ जाए तो उसको लगाए कहां, ये समस्या सबके पास में. बैंक में यदि हम देते हैं तो उसका इंटरेस्ट इज नॉट कंपेरेबल विद द इन्फ्लेशन विच इज हिटिंग द कंट्री. और किसी चीज में लगाने के लिए देयर इज नो इंसेंटिव. टैक्स आपने 20% ले लिया, नॉर्मली कैपिटल असेट को बेचने का काम कब पड़ता है अपने कंट्री में, कोई ट्रेड तो करता ही नहीं है. इट इज ओनली इन द उस पीरियड में जब कोई तकलीफ में आवे या कोई प्लान रहे कि चलो इतना कैपिटल में है, पूरा प्लान करने के बाद में जब वो चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास पहुंचते तो बोलते इतना नहीं, इसमें से 20% काट के भी बचा हुआ तेरे पास में. वो सोचता है कि 100 रुपया तो मुझे मिलेगा, 20 रुपये बैंक से ले लूंगा, 120 रुपये मेरा काम हो जाएगा. हम कहते हैं 100 रुपये तेरे को मिलेगा, 20 पैसे माइनस कर, अब 80 में 20 सरकार का जोड़ और फिर काम मिला. ये फर्क था. तो ऐसे सरकमस्टांसेस जब कोई बेच रहा है और उसके पास में न कोई एवेन्यू है दूसरी कि जहां वो लगा सके. कुछ लोग चाहते हैं कि भाई मैं अब इस उम्र में इसको रख के क्या करूंगा, बांट दूं लोगों के बीच में, परिवार के बीच में. तो वो कोशिश करता था कि बॉन्ड खरीद ले और बॉन्ड में नॉमिनी उनको लगा दे, 5 साल बाद मिलेगा लेकिन उनको मिल जाएगा मेरे नहीं रहने के बावजूद भी. वो सारा जो है अब वो रिस्ट्रिक्ट कर दिया उन्होंने लैंड एंड बिल्डिंग पे और बाकी सब छोड़ के, और 5 साल का लॉकिंग पीरियड इसमें डाल दिया है. मुझे लगता है कि फ्रेंड्स बाकी जो इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन हमारे यहाँ काम का नहीं है. इनकम टैक्स एक्ट को यदि हम ऐसा देखें कि भाई इनकम टैक्स एक्ट सरल हुआ या कठिन हुआ, यदि हम पिछले फाइनेंस मिनिस्टर से कंपेयर करें, तो मुझे एक पॉलिटिशियन ने पूछा, अच्छे बड़े पॉलिटिशियन ने पूछा पिछले साल पूछा कि भाई, और बजट के बाद इमीजिएटली, इसलिए अपने बजट के बाद किसी भी मतलब अपनी पार्टी को अभी कहना ही पड़ता है तो उनसे नहीं मिलता. अभी कहना ठीक नहीं है पर लेकिन उनसे नहीं मिलता क्योंकि वो पूछते कैसा है बजट, लेकिन पिछली बार मेरे मुँह से निकल गया और वो आज भी मुझे लगता है कि कायम है कि भाई चिदम्बरम जी का बजट भी अच्छा था. तो बोले क्यों, इनकम टैक्स नहीं, बोले इनकम टैक्स का तुम बताओ. मेरा चिदम्बरम जी का भी इनकम टैक्स का जो प्रोविजन थे उनके दिमाग में जो कल्पना थी बिल्कुल ठीक थी. बोले ऐसा क्यों कर रहे हो तुम, अभी का बताओ ना. मैंने कहा मैं उसका बता रहा हूँ ना आपको कि वो ठीक था. तो बोले क्यों ऐसा क्यों कह रहे हो, मतलब जो वो करते थे वो यही कर रहे हैं तो फर्क क्या है. और इन्होंने तो और ज्यादा किया पिछले साल, पिछले साल आपके पिछले साल जो अपने क्या नाम पेनल्टी लगाई और सब कुछ किया. तो इनकम टैक्स एक्ट का सरलीकरण तो वो करना चाहते हैं लेकिन कहीं ना कहीं असेसीज को
आज के परिप्रेक्ष्य में, मैं आज के परिप्रेक्ष्य में क्यों कह रहा हूँ कि आज असेसीज कौन है, तो असेसीज जो है उनको मैं नॉर्मली इलिटरेट कहता हूँ। इलिटरेट इसलिए कहता हूँ कि सच में उसमें शायद हो सकता है कि ग्रेजुएट भी ना हो, ग्रेजुएट हो या पढ़े लिखे हो तो इनकम टैक्स के कानून का ज्ञान नहीं। अच्छा, ज्ञान लेने की इच्छा है क्या? तो उसका समय नहीं, इच्छा तो बहुत है, उसका समय नहीं, क्योंकि उसको यदि एक्सपोर्ट करना हो तो एक्सपोर्ट का डॉक्यूमेंट लाने के लिए उसको वहां से दिन भर बैठना पड़ता है, तो उसको इनकम टैक्स एक्ट समझे कि एक्सपोर्ट का डॉक्यूमेंट समझने के लिए वहां जाए, तो उसका प्रेफरेंस होता है कि मेरा एक बार कंट्री से माल तो बाहर निकले वकील साहब, फिर मैं आपके पास आऊंगा, वो हमारे पास साल के आखिर में आता है। तो आज के परिप्रेक्ष्य में हम सोचे कि जहां पर की इलिटरेसी है, सिस्टम ऑटोमेटिक नहीं है कि भाई सिस्टम इज टेकिंग ऑटोमेटिकली द केयर ऑफ व्हाट अ बिजनेस नीड्स, द केयर व्हिच इट नीड्स इज ऑटोमेटिकली टेकन केयर ऑफ बाय द गवर्नमेंट एजेंसी और बाय द वेरियस एजेंसीज, वो है नहीं। तो उसका ध्यान इस तरफ पा मैं, उसने एंगेज कर दिया किसी को, उसमें कभी कभी हमारे कलीग भी रहते हैं, अब उनका भी ध्यान इस पर नहीं है। तो अल्टीमेटली द असेस इज लैंडिंग इन टू अ स्टेट ऑफ अफेयर्स वेयर The prosecution proceedings are brought against the assessees. दिल्ली का आपने पेपर पढ़ा ही 8-10 दिन पहले, TDS का नॉन पेमेंट और वो आदमी अंदर। तो नॉन पेमेंट के लिए तो ठीक है, आपने कोशिश की, नॉन पेमेंट था, वो दे नहीं पाया, लेकिन यहाँ तो डिले इन पेमेंट, शॉर्ट डिडक्शन इन पेमेंट, डिले इन फाइलिंग रिटर्न, ये सब बातों को लेकर भी प्रोसिक्यूशन हो रहा है। हो सकता है नहीं, अब तो होने ही वाला है, तो थोड़ा सा उन सब प्रोविजंस को डिले कर देते। जब कंट्री में सबको ठीक होना है तो सबको ठीक होना है, मुझे अकेले को ठीक क्यों करने के लिए कोशिश की जा रही। लेकिन ठीक है, जो प्रोविजन है सो है, लेकिन यदि हम आज इसको इस परिप्रेक्ष्य में पढ़ें कि भाई टैक्स बेस वाइडन हुआ क्या, तो बिल्कुल निश्चित रूप से तो हम कहेंगे कि फाइनेंस मिनिस्टर हर मतलब कदम को इसी तरफ बढ़ा रहा है और सक्सेस मिल रही है, चाहे वो छोटी से छोटी जनधन योजना क्यों नहीं हो, डिमोनेटाइजेशन से बड़े हिस्टोरिकल कदम क्यों ना हो, जीएसटी जैसा कदम क्यों ना हो। जीएसटी में अनेक लोग मिलेंगे, नए एसएससी कोई छूटने वाला नहीं है, और भी जो टैक्स बेस राइटिंग करने के लिए कर रहे हैं वो सब ठीक है, लेकिन यदि सुविधा यदि पूछेंगे आप तो वो भी ठीक है कि देर इज नो असेसमेंट नाउडेज, सुविधा पूरी है, लेकिन यदि गलती हुई तो गलती हुई कि सजा जितनी गलती हुई है उससे बहुत ज्यादा बड़ी है, ऐसा मेरा आज भी मेरा क्या नाम एक उसके बारे में ओपिनियन है। तो उसके लिए रेशनलाइजेशन कुछ भी नहीं हुआ जिसकी की आज जरूरत है। आप एक बार सब ठीक करें और उसके बाद में जेल ही क्यों, उसके आगे भी जा सकते हैं आप, कोई हरकत नहीं है, लेकिन आज क्या है देश की परिस्थिति है उस हिसाब से यदि करें, मुझे लगता है ठीक है उस मामले को यदि छोड़ दें थोड़ा सा कि उस एंड पे फाइनेंस मिनिस्टर ने थोड़ा सा यदि थोड़ा टिंकर कर लेते तो ठीक था, वो हो सकता है कि अगले बार चांस मिलेगा तो कर धन्यवाद देता हूँ, आपने मेरी बात इतनी शांति से सुना, बता दिया तो थैंक यू राजेश भैया। द हाउस इज ओपन फॉर क्वेश्चन आंसर, आपके यहाँ से कुछ क्वेरीज है कुछ बजट से रिलेटेड। सर कैश एक्सपेंसेस से प्लीज लाइटिंग करें, कैश एक्सपेंसेस रुपीज 10,000 एक मोर, तो पर डे है या पर एक्सपेंसेस? पर डे, पर पर्सन एट अ टाइम इन द डे, आप एक दिन में एक व्यक्ति को सिर्फ 10,000 दे सकते हैं। तो पहले 20,000 थे, पहले 20,000 थे, एक ही दिन में आप 4 बार भी दे सकते थे। पहले था कि एट अ वन पॉइंट ऑफ टाइम, अब लिखा है कि इन अ डे। वो 2.5 लाख के ऊपर का जो ट्रांजेक्शन में पैन नंबर है वो सभी ट्रांजेक्शन सभी इंडिविजुअल को छोड़ के फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन जहां पर ट्रेड कर रहे हैं उनका पैन नंबर जरूरी है, जिनके साथ ट्रेड कर रहे हैं नॉर्मल पेमेंट भी कर रहे हैं तो भी जीएसटी में नंबर है। इसमें 2.5 लाख का जो किया है इसकी वजह से काफी लोग और इसमें आ जाएंगे, बड़ी तादाद में आएंगे लोग। तो 2.5 लाख रुपए साल का, हाँ प्रॉपर्टी सर में
जैसे 10 लाख का गवर्नमेंट वैल्यूएशन आया और हमने 6 लाख में बेचा, ऐसा यदि कंसिडरेशन 6 लाख का है तो टैक्स कितने पर लगेगा? नहीं, 10 लाख रुपए का सेल कंसिडरेशन, 10 लाख रुपए मार्केट वैल्यू है, 6 लाख का सेल कंसिडरेशन, तो डीम्ड सेल कंसिडरेशन 10 लाख बढ़ा जाता है। अच्छा, हाँ तो डाउन लगेगा, कंसिडरेशन इज रिप्लेस बाय 10 लाख। अच्छा, वो लगेगी ही? हाँ, वो 10 लाख रुपए पकड़ लिए एक बार, कलेक्ट कर तो फिर आपका कॉम्पिटिशन वहां से चालू होगा। आपको उसको ऑब्जेक्ट करना है तो रजिस्टर्ड वैल्यूअर्स रिपोर्ट उसमें लगाइए और ऑब्जेक्ट करिए उसको, यानी ऑब्जेक्शन लेना जरूरी है, अदरवाइज फिर आपने एक्सेप्ट कर लिया। अगर वो